ये ट्रैक्टर अब हम इन पर मिट्टी लोड करेंगे। ओ वाह, तो चलो जी, चलो। ये तो पानी आ गया। चलो जी, नजारा खिंच के रखो, खिंच के रखो। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी भाजी। ओ माय गॉड, ये तो आ रहे हैं। ओए होए होए, पानी सारे टायर गिले हो गए जी। ओए होए होए होए। अब हमने इसको निकाल लिया है। अब हम इसके तो थोड़े से टायर खाली गिले हुए हैं। वाह ब्यूटीफुल। जान दो जी, जान दो। हम दूसरा ट्रैक्टर लेके जाएंगे। अभी से आगे भी पानी आ गया है। फिर भी खिंच के लाया वो है ये। ये तो जेसीबी है। चलो इसके पास हम लावा पिटी जाएंगे। अब हम इसकी लोडिंग करने लगे हैं। अब ये जेसीबी की लोडिंग को है, ट्रैक्टर के ऊपर मिट्टी लोड कर रहे हैं। वाओ, वो कितनी अमेजिंग मिट्टी है। वाओ, वो पीछे से पुल से गाड़ियां भी गुजर रही हैं साथ साथ। वाओ, वाह जी वाह, बड़े कमाल की लोडिंग हो गई जीसीबी की जी। गाड़ियां सारी की आवाज निकल रही है पीछे से। वाह जी वाह, क्या बात है। से गाड़ियां जा रही है। ओ वाह, हमारा पुल भी बड़ा कामयाब हो रहा है जी। वाह, वाह जी वाह, लोडिंग मुकम्मल हो गई है जी। ये जीसीबी को चुक चुक के आप मिट्टी डाल रहे हैं। वाह जी, लोडिंग कंप्लीट हो गया जी। वाह जी, खड़े कटो जी उस्ताद जी, मारो सेल्फ। चलो जी, चंगी लोडिंग हुई है। गड्डी लोडिंग तगड़ी हुई है, खड़ी हो रही है। प्लॉट छोड़ो जी। बेल्टू के साथ लोडिंग करेंगे। ओ, इससे लोडिंग जल्दी हो जाएगी। वाह जी वाह, क्या बात है। ओ हमारे बोला, ओ हमारे ड्राइवर देखो जी, हमारे ड्राइवर कितने प्यारे प्यारे, कितनी तेज लोडिंग कर रहे हैं। वाह जी वाह, क्या बात है। अब दिन पास करो, तुरंत बाल हो जी पूरी मिट्टी की। मोटू पतलू की गाड़ी निकलने वाली है। मोटू पतलू की गाड़ी निकलने वाली है। हर पार नो पीछे तो पहले निकाल। नो, गाड़ी पतन गई है।